ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. صدق الله العظيم. تمام قسم کی تعریفات اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے. وہ اللہ جو ہم سب کا خالق ہے, ہم سب کا مالک ہے, ہم سب کا رازق ہے, ہم سب کا داتا ہے, نفع نقصان کا مالک ہے, دنیا بنانے والا ہے, موت و حیات کا مالک ہے, جو اعلیٰ کل شیء قدیر ہے. بے شمار اللہ تعالیٰ عدن کے درود و سلام سید الاولین والآخرین, امام مصطفیٰ, امام الرسل, خاتم الانبیاء, آقا دو جہاں کائنات کے سردار نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کے لیے. صاحب اور ساتھیوں, قابل احترام تشریف فرما ماؤں اور بہنوں, اللہ مالک العلام کا بے انتہا مرتبہ ہم شکر ادا کرتے ہیں کہ اس اللہ احکم الحاکمین نے ہم سب کو مسلمانوں کے گھروں میں پیدا فرمایا, ہم سب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا اور بہترین امت ہونے کا شرف ہم سب کو نصیب فرمایا. دعا کریں اللہ آپ کا بلا کے میں ہم سب کو حقیقی معنوں میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا سچا مرید اور فرما بردار بنا دے, اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے تمام شاگرد, تمام صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین, اللہ جس طرح وہ زندگیاں گزار کے گئے ہیں ہمیں بھی ویسی زندگیاں گزارنے کی توفیق عطا فرما. حضرات سامعین, محرم الحرام کا مہینہ جاری اور ساری ہے, اور جس طرح کہ پچھلے جمعے ہم نے سیرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے چند گزارشات سماعت فرمائی تھی, آج بھی انشاءاللہ الرحمن بفضل اللہ تعالیٰ بإذن اللہ تعالیٰ اپنے اسی موضوع کو آگے لے کر چلوں گا, اور انشاءاللہ ہم اختتام پذیر کریں گے. اللہ آپ کا حاکمین سے دعا ہے کہ اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی باتیں ہوں یا صحابہ اکرام کی سیرت کی باتیں ہوں, اللہ ہم ساری باتوں کو محبت سے سن کر اس کے بعد ان ساری باتوں کو, ان سارے اعمال کو ہمیں اپنی زندگیوں کا حصہ بنانے کی توفیق عطا فرمائے, کیونکہ حقیقت یہی ہے کہ انسان کروڑ خطبات سن لے, کروڑ مرتبہ قرآن دین پڑھ پڑھا لے, لیکن اگر عمل نہیں ہے تو کچھ نہیں ہے. اللہ ہمیں عملی زندگی بنانے کی توفیق عطا فرمائے. حضرات سامعین, قرآن مجید کا چھوٹا سا مقام آپ احباب کے سامنے تلاوت کیا ہے. آسمان پر رب یہ اعلان فرما رہا ہے, بلا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات, کیا دنیا جہاں میں زندگی بسر کرنے والوں, قیامت کی دیواروں تک کے لیے یہ اعلان کر دیا گیا ہے کہ وہ لوگ جو اللہ کے راستے میں شہید کر دیے گئے, جو اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر گئے, جنہوں نے اللہ کے دین کو بلند کرنے کے لیے اپنی جان تک کی بازی لگا دی, اگر وہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں شہید ہو جاتے ہیں اور شہید ہو جانے کے بعد تم ان کو دفن کر دیتے ہو, اور دفن ہو جانے کے بعد ان کو مردہ نہیں کہنا. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات, جو اللہ تعالیٰ کے راستے میں اپنی جانوں کی بازیاں لگا گئے, جو اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر گئے, جو جام شہادت نوش کر کے رب کی جنتوں کے وارث اور مستحق بن گئے, تمہیں کسی نے بھی اجازت نہیں دی بلکہ اللہ تمہیں منع کر رہا ہے کہ تم نے ان کو مردہ نہیں کہنا. بل احیاء, بلکہ وہ زندہ ہیں. اب وہ زندگی کس طرح کی ہے, اب یہاں سے کوئی یہ مت سمجھ لے کہ لو جی شہیدوں کے بارے میں اگر اللہ نے کہہ دیا کہ وہ زندہ ہیں تو پھر اولیاء اللہ کیسے زندہ نہیں ہو سکتے, اگر شہید زندہ ہیں تو پھر بزرگان دین زندہ کیسے نہیں ہو سکتے. حضرات, آسمان والا رب کہہ رہا ہے, اور آسمان والے رب نے اس بات کو نکھیڑ کے رکھ دیا کہ وہ زندگی کس طرح کی زندگی ہے, وہ زندگی جس طرح کی میں اور آپ جی رہے ہیں کیا اس طرح کی زندگی ہے, یا وہ زندگی کس طرح کی ہے, وہ میرے رب کو پتا ہے. آسمان والے رب نے میرے اور آپ کے لیے جو اعلان کر دیا, ہمیں اسی پر اکتفا کرنا چاہیے. بات سمجھ میں آئے تب بھی, بات سمجھ میں نہ آئے تب بھی, رب نے جب یہ اعلان کر دیا کہ شہید جو ہو گئے ان کو مردہ نہیں کہنا بلکہ وہ زندہ ہیں, اب وہ زندگی کس طرح کی ہے, ولاکن لا تشعرون, تم اس کے بارے میں شعور رکھتے ہی نہیں, تم اس کے بارے میں سمجھ نہیں سکتے کہ رب نے ان کو کیسی زندگی دی ہے, رب نے ان پر کیسے کیسے انعامات کیے ہیں. حضرات, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث, بلکہ قرآن کے اندر بھی آسمان والے رب نے اس کا صریحاً کر کے ایک وضاحت کر کے اعلان کر دیا کہ شہید ہونے والے جب شہید ہو کے جنت میں جاتے ہیں تو وہ اپنے پچھلے لوگوں کے بارے میں ایک اچھا گمان رکھتے ہیں, ان کے بارے میں سوچ سوچ کے خوش ہوتے ہیں اور فکر مند نہیں ہوتے. کس بات کو لے کر,
वो ये सोचते हैं कि जब हम उनसे बिछड़ के आए थे वो ईमान की हालत में थे, इस्लाम की हालत में थे, अनकरीब वो भी जामे शहादत नोश करेंगे, अनकरीब वो भी फौत हो जाएंगे और अल्लाह हमें भी उनके साथ जन्नत में इकट्ठा कर देगा। हजरत वो जिंदगी हम उसके बारे में नहीं समझ सकते कि रब ने उनको किस तरह की इनामात वाली जिंदगी दी है, कितने इनामात की बारिशें हो रही हैं और रब ने उनको कितने कितने आलीशान मुकाम अदा किए हैं। हजरत शहादतें तो बेशुमार हैं। सैयदना उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु की दर्दमंदाना शहादत भी हमने समाअत की, सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत भी हम सबके सामने है। आप तारीख इस्लाम को उठा के देख लें, इस्लाम की तारीख बड़ी बड़ी है, कुर्बानियों के साथ, शहादतों के साथ, मुसलमानों के खूनों के साथ, मुसलमानों के जज्बों के साथ। हजरात आप इस्लाम की तारीख को उठा के देख लें, कोई दिन आपको ऐसा नहीं मिलेगा कि जिस दिन कोई ना कोई शहीद नहीं हुआ, जिस दिन मेरे नबी के परवानों ने जामे शहादत नोश नहीं किया, जामे शहादत को अपने गले नहीं लगाया, जामे शहादत को पिया नहीं है। लेकिन यहाँ पे रुक के मैं और आप जरा गौर कर लें, क्या किसी के मर जाने पर नोहा करना, किसी के मर जाने पर बैन करना, किसी के मर जाने पर, किसी के शहीद हो जाने पर आहोजारी करना, क्या हमारा दीन, हमारा इस्लाम हमें इस चीज की इजाजत देता है? नहीं इजाजत देता। बल्कि हमने हदीस मशहूर है कई मरतबा समाअत फरमाई है, अब तो हमें याद हो चुकी होगी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो औरत या वो मर्द के जो किसी गम के आ जाने के बाद, किसी परेशानी के आ जाने के बाद, कोई फौत हो जाने के बाद वो अगर नोहा करते हैं, मातम करते हैं, हमारी सादी सी जुबान में वो बैन करते हैं। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अगर इसी हालत में मर गए, तौबा की तौफीक नहीं हुई, इसी हालत में बगैर तौबा के मर गए, रब ऐसे बदनसीबों को जन्नत की खुशबू से भी मालूम कर देगा। जन्नत में जाना तो बड़ी दूर की बात है। हजरात मुहर्रम और हराम का आगाज होता है, इब्तिदा होती है, तो हम सुनते हैं नोहे लग रहे हैं और सबीले लग रही हैं और पता नहीं क्या कुछ हो रहा है। हजरात मैं आपसे एक सवाल करता हूँ, एक है रस्म, एक है सुन्नत, हमने किस पर चलना है जी? या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल वला तुबतिलु आमालकुम। क्या ईमान वालों किसकी इताअत करनी है? अल्लाह की इताअत करनी है। रसूल का कहां मानना है? रसूल के बताए हुए तरीके के मुताबिक अपनी जिंदगी को गुजारना है। वला तुबतिलु आमालकुम, अपने आमाल को बर्बाद ना करो। सूरह कहफ के आखिर में आसमान वाले रब ने ऐलान फरमाया कि कल क़यामत का दिन होगा, रब लोगों को अपने दरबार में जब पेश करेगा, सवालों जवाब की नशीत शुरू होगी, हिसाबों किताब का मामला शुरू होगा, कुछ लोग ऐसे होंगे कि जो अमल कर करके थक चुके होंगे, छोटे अमल भी नहीं छोड़े, बड़े अमल भी नहीं छोड़े, इतने इतने बड़े अमाल के अमाल कर करके थक चुके होंगे, लेकिन रब की नजर में उनको रद्दी की टोकरी के सिवा कुछ नसीब नहीं होगा। और रब की रद्दी की टोकरी कौन सी है? जहन्नम। रब उनके आमाल को लपेट के उनके मुंह पे मारेगा और हुक्म होगा इनको पकड़ के जहन्नम का ईंधन बना दो। ये कौन से लोग हैं कि जिन्होंने दीन में अपनी मनमर्जियां की हैं, ऐरा गैरा बातों को उठा के दीन का हिस्सा बना के दीन का मजाक बनाने की कोशिश की गई। हजरात हमने रस्मन जिंदगी नहीं गुजारनी, हमने सुन्नतन जिंदगी गुजारनी है, हमने उन सहाबा जैसे आमाल करने हैं। हजरात वो सहाबा जिन्होंने नबी से सिर्फ दावे के लिहाज तक, दावे की हद तक मोहब्बत नहीं की, अगर दावा किया है तो दावे के साथ साथ उन्होंने दलीलें भी पेश की हैं। उन दलीलों में से, उन दावे करने वालों में से एक हस्ती सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी कि जिन्होंने सिर्फ दावा नहीं किया था, अका अलैहिस्सलाम और दीगर सहाबा नबी अलैहिस्सलाम के मस्जिद नबवी के सेन में चल फिर रहे हैं, नबी अलैहिस्सलाम के हाथ मुबारक में सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का हाथ है, उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मोहब्बत में आके, जोश में आके कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपसे बड़ी मोहब्बत करता हूँ, मैं आपसे बेइंतहा मोहब्बत करता हूँ, लेकिन अपनी जान से ज्यादा नहीं। तवज्जो है ना, बात समझ आ रही है कि नहीं? अपनी जान से ज्यादा नहीं। माजत के साथ भैया जिस तरह बैठे हुए नबी अलैहिस्सलाम ने दुराने तो ऐसे बैठने से मना फरमाया, और जो पीछे जो बैठे हुए ना भाई, ये भी जरा आगे आगे होते हैं, टेक लगाने की जरूरत नहीं है, अभी आप जवानी है, अल्लाह आपकी जवानियों में आपकी जिंदगी में बरकत अता फरमाए। कोशिश किया करें कि अगली सबों को पहले पूर्ण किया करें ताकि जो बाद में आने वाले भाई होते हैं उनको जगह मिल जाए।
نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہاتھ تھاما ہے. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ سے بڑی محبت کرتا ہوں پر اپنی جان سے زیادہ نہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں صحیح بخاری کی حدیث ہے, یقین آئے گھر جا کے مطالعہ خود کر لیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں عمر تب تک کسی بندے کا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا. لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. جب تک اپنے والدین سے زیادہ, اپنے بیوی بچوں سے زیادہ, اس پوری کائنات کے لوگوں سے زیادہ, اس کائنات میں بچنے والی رہنے والی ہر چیز سے زیادہ, جب تک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہ کی جائے ایمان ہی نامکمل ہے. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا رہیے گا آج کے بعد میں اس بات کی آپ کے سامنے یہ اعلان کرتا ہوں کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جان بھی آپ پر قربان ہے. عمر اپنی جان کی بازی تو لگا سکتا ہے, اپنی جان سے بھی عزیز تر آج کے بعد آپ کو سمجھوں گا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا الآن آنا یا عمر, اے عمر اب تیرا ایمان مکمل ہوا ہے. حضرات ہم نے سب سے زیادہ محبت کس سے کرنی ہے؟ نہیں نہیں, پیسہ سب کچھ ہے, گاڑیاں بنگلے سب کچھ ہیں, دنیا کی چوٹی عزت شہرت سب کچھ ہے, ہمیں نبی علیہ السلام کی محبت کی کیا ضرورت ہے؟ حضرات جب تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوری کائنات کی چیزوں سے زیادہ, یہاں تک کہ میری اور آپ کے شکل پر, میرے اور آپ کے چہرے پر, یہ کیا ہو کرتا ہے جوانی کے بعد؟ کیا یہ دین جنہوں نے رکھی وہ بولو, داڑھی محبت کی نشانی ہے کہ نہیں؟ فجر کی اذان ہوئی, پتہ چل گیا اذان ہو گئی, نماز کے لیے نہیں آئے, محبت کی نشانی ہے نا. زور کی اذان ہو گئی, پتہ چل گیا اذان ہو گئی ہے, نماز کے لیے بلایا جا رہا ہے, نہیں آ رہے, محبت کی نشانی ہے نا. عصر مغرب عشاء کی اذانیں ہو رہی ہیں, مؤذن حی علی الصلاہ حی علی الفلاح کہتے کہتے بوڑھے ہو گئے, تھک گئے, لیکن ہمارے کانوں میں جوڑی نہیں, محبت کی نشانی ہے نا. اللہ ہمیں عقل کے ناخن عطا فرمائے. صرف دعوے نہیں, نبی کے لیے تن من دھن سب کچھ قربان ہے, وہ دلیلیں بھی لے کے آؤ. دلیلیں کیا ہیں؟ فجر کے وقت آتے ہیں بعد جماعت نماز پڑھتے ہیں, دلیل ہے. ظہر عصر مغرب عشاء ہے, جمعے کا حق ادا کرتے ہیں, حقوق العباد کا خیال کرتے ہیں, حقوق اللہ کو پورا کرتے ہیں, یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت ہے. صرف دعوے نہیں, اللہ کا ملاکمین ہمیں حقیقی محبت نصیب فرمائے. حضرات میرے اور میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ایک مقام پہ اعلان فرماتے ہیں کہ اللہ احکم الحاکمین نے ہر نبی کو جنت کے اندر دو وزیر دے دیں. جنت کے اندر میرے بھی دو وزیر ہیں, لیکن اس کے ساتھ ایک انعام میرے اوپر ایک اور ہوا کہ جس طرح میرے جنت میں دو وزیر ہیں اسی طرح میرے دنیا کے اندر بھی دو وزیر ہیں. صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہماری طرح کے نہیں تھے کہ بات پوری سن لی نہ سنی تو پوچھا ہی نہیں. انہوں نے پوچھا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں آپ کے دو وزیر کون سے ہیں؟ آقا علیہ السلام فرماتے ہیں ایک جبرائیل اور دوسرا میکائیل, یہ جنت میں میرے دو وزیر ہیں اور دنیا میں میرے دو وزیر ہیں. وہ کون کون سے ہیں؟ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ کون عمر ہیں جن کے متعلق آج لوگوں کی زبانیں طرح طرح کی باتیں کرتی ہیں, بکواس کرتی ہیں کہ عمر نعوذ باللہ من ذلک نبی کا وفادار نہیں تھا, عمر نعوذ باللہ من ذلک خلافت کا حقدار نہیں تھا, عمر نے نعوذ باللہ من ذلک خلافت جگڑ کے چھین لی ہے. حضرات آج اس عمر کے متعلق اس طرح کی باتیں سننے کو ملتی ہیں جس عمر کے متعلق نبی علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ یہ میرا وزیر ہے. دنیا میں میرے دو وزیر دونوں میں سے ایک ابو بکر اور دوسرے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. حضرات مشکات المصابی حدیث کی بک ہے, اللہ میں پڑھنے کی توفیق دے. اما جی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشکات المصابی کے اندر روایت موجود ہے, اما جی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور میرے اور آپ کے پیر و مرشد جناب محمد سب پیار سے کہہ دیں صلی اللہ علیہ وسلم لیتے ہوئے رات چاند نکلا ہے, آسمان پر ستارے نمودار ہیں, بڑا خوبصورت منظر ہے آسمان کا. اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آسمان کے ستاروں کی طرف دیکھ رہی ہیں, کبھی ادھر کو دیکھتی ہیں کبھی ادھر کو دیکھتی ہیں کبھی ادھر کو دیکھتی ہیں, گویا کہ جیسے کوئی گنتی کر رہا ہے. اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اے میرے سرتاج جتنے یہ آسمان کے ستارے ہیں
क्या इतने भी किसी की नेकियां होंगी? क्या कभी ये सवाल मेरे और आपके ज़हन में आए? क्या कभी ये ख्याल, कभी इस तरह की फिक्र कि यार अल्लाह करे मेरी नेकियां भी इतनी हो जाए? हमारी आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा कहती हैं, ये वो लोग थे जिनको आखिरत से प्यार था, जिन्होंने अपनी जन्नत को सुधारने के लिए दिन रात एक किया है। रात का बहर सोए नहीं है, इस बहर में भी कुछ ना कुछ सीखने की कोशिश कर रही है। कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मेरे सरताज, जितने भी आसमान के सितारे हैं, क्या इतने भी किसी की नेकियां होंगी? और दिल में ख्याल था कि यकीनन रसूलुल्लाह सल्लम मेरे बाप अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला का नाम लेंगे। अकाले साहब सलाम फरमाते हैं, हाँ आयशा, एक हस्ती ऐसी है कि जिसकी नेकियां आसमान के सितारों के जितनी हैं। कहती हैं, वो कौन है? फरमाया, उमर। उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ऐसे हैं कि जिनकी नेकियां आसमान के सितारों की जितनी हैं। थोड़ा मायूस हो गई, अभी अली साहब समझ गए। अकाले साहब सलाम फरमाते हैं, अच्छा क्या हुआ? कहती अल्लाह के नबी, मेरे दिल में था, मेरे दिल में ये ख्याल था कि आप मेरे बाप अबू बकर का नाम लेंगे, लेकिन आपने तो नाम लिया उमर फारूक का। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, आयशा, अबू बकर की सारी जिंदगी, सॉरी उमर फारूक की सारी जिंदगी की नेकियां आसमान के सितारों के जितनी हैं, लेकिन उन सारी नेकियों के मुकाबले में तेरे बाप की एक रात की नेकियां इतनी हैं। तेरे बाप की एक रात की नेकियां, या यूं समझ ले कि सारी जिंदगी की नेकियां उमर फारूक की एक जानब और अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला की एक रात की नेकियां एक जानब। खुश हो गई। क्या कभी हमने भी इस तरह की नेकियां करने की कोशिश की हजरत? ये चलो सोच लें वक्ती तौर पर कि एक बंदे की सारी जिंदगी की नेकियां आसमान के सितारों की जितनी हैं और गवाही देने वाली जात मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, नबूवत वाली जुबान से ये ऐलान कर रहे हैं कि सारी जिंदगी की नेकियां उमर की आसमान के सितारों की जितनी है, क्या वो उमर जहन्नम में जाएगा? क्या वो उमर नबी का बागी बन सकता है? हजरत, अकल अकल का इस्तेमाल करना हमने छोड़ दिया, सुनी सुनाई बातों पे हमने अपनी जिंदगी को गुजारना शुरू कर दिया। अल्लाह आपका मुलाकिन हम सबको भी हिदायत नसीब फरमाए। हजरत, कौन उमर? नबी अलैहिस्सलाम की अज़वाज मुतहरात नबी अलैहिस्सलाम के पास बैठी हैं, सही बुखारी के अंदर रिवायत मौजूद है। नबी अलैहिस्सलाम के पास बैठी हैं, जैसे आज हमारी बीवियाँ बैठी हों, और बात करते करते तकरार में पहुंच जाए और आवाज़ थोड़ी सी ऊंची हो जाए, नबी अलैहिस्सलाम की अज़वाज मुतहरात भी बैठी हैं और वो मुतालबा कर रही हैं कि हमें फलां फलां चीज़ें चाहिए। नबी अलैहिस्सलाम उनसे बात कर रहे हैं, बात करते करते अज़वाज मुतहरात की आवाज़ नबी अलैहिस्सलाम की आवाज़ से बुलंद हो गई। इतने में उमर फारूक रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु आए, अंदर आने की इजाज़त मांगी। नबी अलैहिस्सलाम ने इजाज़त दी। अज़वाज मुतहरात को जैसे ही पता चला कि उमर आ गया है, फौरन से बाग के पर्दे के पीछे चली गई और आवाज़ बिल्कुल बंद हो गई। नबी अलैहिस्सलाम के पास उमर फारूक रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु जब अंदर जाते हैं तो नबी अलैहिस्सलाम तबस्सुम फरमा रहे हैं, मुस्कुरा रहे हैं। उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला देख के कहते हैं, अल्लाह आपको हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे। आपने फरमाया आमीन। नबी अलैहिस्सलाम की मुस्कान सबसे खूबसूरत है, मुस्कुराहट सबसे खूबसूरत है, आपका तबस्सुम आना अंदाज सबसे खूबसूरत है। सहाबा इकराम भी देख के दुआ करने से रह नहीं सकते थे, दुआ करते हैं उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं आमीन। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, उमर, तेरे आने से थोड़ी देर पहले ये बातें हो रही थी और आवाज़ें बुलंद हो गई थी, लेकिन जैसे ही इन्होंने सुनाना कि उमर आ गया है, फौरन से बाग के पीछे चली गई, इनकी आवाज़ खत्म हो गई है, आवाज़ बंद हो गई है। उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बेटी भी नबी अलैहिस्सलाम के निकाह में थी, अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बेटी भी प्यारे पैगंबर के निकाह में थी। अबू बकर उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, अपनी जान की दुश्मनों, तुम्हें क्या हो गया है? तुम नबी अलैहिस्सलाम से किन किन चीज़ों का मुतालबा करती हो? तुम नबी अलैहिस्सलाम से ज्यादा क्यों नहीं लड़ती? मुझसे ज्यादा वो हकदार हैं। तो अज़वाज मुतहरात पता क्या कहती हैं, ऐ उमर, तुझसे क्यों ना डरें, नबी अलैहिस्सलाम नरम दिल है और तुझसे ज्यादा सख्त इंसान हमने आज तक देखा ही नहीं है। तेरे अंदर जितना गुस्सा है, जितना सख्त तू है, तेरे जैसा सख्त इंसान, सख्त मिजाज इंसान हमने देखा ही नहीं है। नबी अलैहिस्सलाम फिर मुस्कुराए। आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, ऐ उमर, ये बिल्कुल ठीक कह रही है, तू एक ऐसी अजीम हस्ती है
जिस रास्ते से तू गुजर जाता है शैतान को रास्ते छोड़ देता है। हम दिन रात एक करके नेक अमल कर लें, क्या हमारा ईमान उस लेवल पर पहुंच सकता है? हजरात वो हस्तियां थी जिन्होंने नबी अलैहिस्सलाम से मोहब्बत के अंबार लगा दिए, जिन्होंने पूरी की पूरी जिंदगी, जिन्होंने सारी की सारी जिंदगी नबी अलैहिस्सलाम की इताअत में गुजार दी, फरमाबरदारी में गुजार दी। अल्लाह हमें भी ऐसी इताअत और फरमाबरदारी वाली जिंदगियां गुजारने की तौफीक अता फरमाए। हजरात कौन उमर फारूक रजी अल्लाह तआला, उम्मुल मोमिनीन सैयदा ज़ैनब, सब कहते रजी अल्लाह तआला अन्हा, ये क्या कहती है? इन्नल कुरान यंज़िलु फी बुयूतिना, के अमर कुरान तो हमारे घरों में, यानी कि नबी अकरम हमारे घरों में होते हैं, कुरान तो हमारे घरों में उतरता है, लेकिन किसके मशवरे से उतरता है? उमर फारूक रजी अल्लाह तआला के मशवरे से। कौन उमर और कौन सा मशवरा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ है? बल्कि उमर फारूक रजी अल्लाह तआला खुद ही एक दिन कहते हैं, वाफ़क्तु रब्बी फी सलासिन, तीन बातें मेरी ऐसी हैं कि जिन पर आसमान वाले रब ने भी इत्तेफाक किया, मुआफ़क़त की, मेरे ज़हन में ख्याल आया, मैंने नबी अलैहिस्सलाम से बातों को शेयर किया, अल्लाह ने क़यामत की दीवारों पर उनको दीन इस्लाम का हिस्सा बना कर दिया। नबी अलैहिस्सलाम के साथ बैतुल्लाह का तवाफ़ कर रहे हैं और सात चक्कर लगाने के बाद नजर पड़ी मुकाम इब्राहिम पर, तो क्या कहते हैं? ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये हमारे बाप इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पाँव की निशानी है, ये वो पत्थर है जिसको रब ने बतौर लिफ्ट इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जन्नत से पेश किया था और इस पर खड़े होकर वो बैतुल्लाह की तामीर करते रहे और आज इसको मुकाम इब्राहिम का नाम दिया गया है। ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा दिल करता है कि हम सात चक्कर लगाने के बाद अल्लाह आपका बाग में हम सबको बार बार लेके जाए। सारे आमीन कहते हैं, सबको बार बार अपने घर की हाजिर नसीब फरमाए, उम्रे के लिए, हज के लिए बार बार अल्लाह हमें वहां पे लेके जाए और ये सारी सादत मंदाना चीजें और बाबरकत चीजें अल्लाह हमें बार बार देखना नसीब फरमाए। कहते हैं अल्लाह के नबी, मेरा दिल करता है कि सात चक्कर लगाने के बाद हम मुकाम इब्राहिम पर शुक्राने के दो नफल अदा करें। अभी तक मुकाम इब्राहिम पर नफल अदा करने का हुक्म उतरा ही नहीं था। उम्र फारूक रजी अल्लाह तआला की राय नबी अलैहिस्सलाम से शेयर कर रहे हैं, अल्लाह आपका बलाग के लिए फौरन से जिब्राइल अलैहिस्सलाम को भेज दिया। क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वत्तखिजु मिन मकाम इब्राहिम मुसल्ला, आज के बाद जो भी उमरा करने के लिए आएगा, जो भी हज करने के लिए आएगा, जब वो बैतुल्लाह के साथ चक्कर लगा लेगा, जब तक वो मुकाम इब्राहिम पर दो नफल अदा नहीं करेगा, ना तो उसका उमरा कबूल होगा ना उसका हज कबूल होगा। इसको हज और उमरे का रुकन बना के रख दिया क़यामत की दीवारों तक। मशवरा किसका था? उमर फारूक रजी अल्लाह तआला का। आसमान वाले रब ने क़यामत की दीवारों तक इसको दीन का हिस्सा बना के रख दिया। हजरात कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दूसरी वो बात जिस पर आसमान वाले रब ने मुआफ़क़त की, कहते अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके पास मुख्तलिफ कबाइल से मुख्तलिफ इलाकों से खवातीन आती हैं और कलमा पढ़ के मुसलमान होती हैं, बैत करती हैं। आज भी लोग बैत करते हैं, पीर साहब बैठे होते हैं और औरतों के हाथ पकड़े जा रहे होते हैं। अल्लाह माफ करे, मैंने अपनी गुनाहगार आंखों से मस्जिद नबवी के सहन के अंदर एक पीर साहब को देखा और कुछ वक्त के बाद वो पकड़ा भी गया। वहां पे पीर साहब को देखा है कि औरतें जा रही हैं, पीर साहब का हाथ पकड़ा जा रहा है, चूमा जा रहा है। नबी अलैहिस्सलाम से बढ़ के हो गए हम, औरतें नबी अलैहिस्सलाम के पास भी आया करती थी बैत करने के लिए, कलमा पढ़ने के लिए, मुसलमान होने के लिए, लेकिन नबी अलैहिस्सलाम जिन जैसा बाहया इंसान, जिन जैसा बा किरदार और अच्छे अखलाक वाला इंसान इस पूरी कायनात में हो ही नहीं सकता। नबी अलैहिस्सलाम के दरमियान और औरतों के दरमियान एक पर्दा हुआ करता था। नबी अलैहिस्सलाम किसी औरत को टच नहीं करते थे, किसी के हाथ को अपने हाथ के साथ मुसल्लम नहीं करते थे, मिलाते नहीं थे, सलाम लेने के लिए भी नहीं मिलाते थे। बैत होती थी, पर्दा होता था, वो अपनी बातें सुनाती थी, नबी अलैहिस्सलाम उसको कलमा पढ़ाते थे, वो कलमा पढ़ के मुसलमान हो जाया करती थी। आज ये दीन ये तरीका हमने कहाँ से सीख लिया और इसके जिम्मेदार हम सब भी हैं? कभी हमने दीन को समझने की कोशिश ही नहीं की। इसके मुतालिक कल क़यामत को पूछा जाएगा, तैयारी कर लें, अगर बचना है तो आज ही अपना मुहासबा कर लें। कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके पास खवातीन आती हैं, मेरा ये दिल करता है
कि हमारी जो मुसलमान खवातीन है वो पर्दा किया करें, वो क्या किया करें, पर्दा किया करें, ताकि दूर से ही पता चल जाए कि ये यहूदन औरत नहीं है, ये काफिर और मुशरिका औरत नहीं है, ये फुला कबीले की जैसे भी हो, लेकिन दूर से पता चल जाए कि ये इस्लाम मुसलमानों की खवातीन है, ये मुसलमान औरत है। कुछ इस तरह का लिबास हो कि इनका जिस्म ढक जाए। मशवरा किया नबी अलैहिस्सलाम से, आसमान वाले रब को ये मशवरा बड़ा पसंद आया। आसमान वाले रब ने कुरान उतार के नबी अलैहिस्सलाम को क़यामत की दीवार पर ये बता दिया, कुल या अय्युहन नबीयू, या अय्युहन नबीयू कुल ली अज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मुमिनीना युदनीना अलैहिन्न मिन जलाबीबिहिन्न ज़ालिका अदना अन युअरफना फला युज़ैन। उमर ने जो मशवरा किया है ना, आसमान वाले रब को मशवरा बड़ा पसंद आया है, अब अपनी बेटियों से कह दो, अपनी बीवियों से कह दो, मुसलमानों की तमाम ख्वातीन से कह दो कि जब जब वो अपने घरों से निकलें, अपने जिस्मों पर कुछ इस तरह का लिबास ओढ़ के निकलें कि जिससे उनके जिस्म के अज़ा, उनके जिस्म की खतोखार नजर ना आए और वो तकलीफ से भी बच जाए। तकलीफ क्या है, आज ख्वातीन जाती हैं, अल्लाह माफ करे, अल्लाह माफ करे, अब तो हालात इस तरह के हो गए हैं, पहले तो ये होता था कि सर पे नहीं होता था दुपट्टा, तो गले में होता था, पहले पीछे होता था, पीछे खत्म हो गया, आगे आना शुरू हो गया, अब तो इतनी गर्मी हो गई है, इतनी गर्मी हो गई है कि अब दुपट्टे का नाम ही खत्म हो गया, अल्लाह माफ फरमाए। तब क्या मंजर बनेगा जब तीन या पांच चादरों के अंदर इस औरत को जिसको आज गर्मी लगती है, ताजा आबो हवा होने के बावजूद, खुला माहौल होने के बावजूद आज इसको गर्मी लगती है, जो फैशन के नाम पे लोगों के ईमानों को खराब करने के लिए गली और बाजारों की जीनत बन के निकलती है, जब इसको पांच या तीन चादरों के अंदर लपेट दिया जाएगा और बंद कोठरी में इसको बंद कर दिया जाएगा, जहां पे कोई सुराग नहीं, जहां पे कोई हवा आने जाने का सिस्टम नहीं है, वहां पर इसका हाल क्या होगा। आज जो गर्मी गर्मी की रट लगा के इसके गले से भी दुपट्टा उतर गया। नबी अलैहिस्सलाम को आसमान वाले रब ने ये ऐलान कर दिया कि जब ये निकले तो अपने जिस्मों पर ओढ़नियां ओढ़ के निकले, अपने जिस्म को ढांक कर निकले, तकलीफ से भी बच जाएंगी। तकलीफ क्या है, आज केस सुनने में मिलती है ना, फलां की बच्ची को फलां के बच्चे ने छेड़ा है, उसने आंख मारी, उसने ऐसे किया, उसने वैसे किया, ये बातें हमारे मुआशरे में सुनने को मिलती है, उसका सबब क्या है। यू अज़ैन से मुराद ये तकलीफ है, जब तू अपने घर से नकाब करके निकलेगी, जब तू अपने घर से नबी अलैहिस्सलाम के बताए हुए तरीके के मुताबिक निकलेगी, कौन हिफाजत करेगा, अल्लाह तेरी हिफाजत करेगा। अगर तू सुन्नत समझ के इस अबाए को, इस हिजाब को ओढ़ रही है, सुन्नत समझ के अगर ये कर रही है, तो हिफाजत करने वाली जात भी आसमान पर आज भी जिंदा है, वो हय्युल कय्यूम है, वो तेरी इज्जत की, तेरी आबरू की हिफाजत भी करेगी। हजरत क़यामत की दीवारों पर ख़वातीन के लिए ये ऐलान कर दिया गया, वो कि आज कुछ औरतों को लगता होगा तो जी हमारे ऊपर ये किस तरह का नाउज़ुबिल्लाह अज़ाब मुसल्लत कर दिया गया। अल्लाह ऐसी माओ बहनों को, ऐसी ख़वातीनों को हिदायत के नाम पर इस्तेमाल करने की तौफीक अता फरमाए। तीसरा वो मुकाम कि जब उमर फारूक रजी अल्लाह तआला की राय थी और उस राय पर इत्तेफाक रब ने भी किया। हजरत जंग बदर में कुफार के 70 आदमी मारे गए, 70 कैदी कर लिए गए, नबी अलैहिस्सलाम ने सहाबा इकराम से मशवरा किया, मेरे सहाबा बताओ क्या किया जाए। हर सहाबी ने अपने अपने ज़हन के मुताबिक जवाब दिया। अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला कहते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे पास माल नहीं है, क्यों ना हो हम इनसे माल लेके फितिया लेके इनको छोड़ दें। किसी एक सहाबी ने मशवरा दिया कि हमारे पास टीचर नहीं है, ये पढ़े लिखे लोग हैं, आप इनको कहें कि हमारे बच्चों को पढ़ाएं, तालीम दें और उसके बाद आप इनको छोड़ दें। जब बारी आई उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की, पूछा गया, हाँ उमर तेरा क्या मशवरा है। अच्छा, जितने भी सहाबा थे इस्लाम लाने से पहले ये सारे इन्हीं में थे ना, सारे गैर मुस्लिम ही थे ना, ये सारे एक दूसरे के रिश्तेदार ही थे, इनसे ही अल्लाह अहकमुल हाकिमीन ने इनके दिलों का इंतखाब करके नबी की रिफाकत इनको नसीब फरमाई, नबी का जानशीन बनाया। उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला कहते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे मशवरा लेते हैं, तो मेरा मशवरा ये है, अबू बकर के रिश्तेदार अबू बकर को दे दें, उस्मान के रिश्तेदार उस्मान को दे दें, अली के रिश्तेदार अली को दे दें, और मेरे रिश्तेदार मुझे दे दें, हाथों में तलवारें थमा दें, हम अपने हाथों से इनकी गर्दनों को इनके तन से जुदा करते हैं। मोहब्बत है, क्यों, ये वो लोग हैं जो मेरे नबी को तंग करने वाले हैं, ये वो लोग हैं जो इस्लाम को जलील और रुसवा करने की कोशिश करते हैं, ये वो लोग हैं जो रब के बागी हैं, ये वो लोग हैं जो दीन इस्लाम की सरबुलंदी में रुकावट का सबब बनते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम,
हम अब हमारे दिलों में ईमान आ गया है, आप हमारे हाथों में तलवारें दे दें, हमारे रिश्तेदार हमें दे दें, हम कत्ल करके तारीख रकम करना चाहते हैं कि जब नबी की मोहब्बत इस दिल में आ जाती है उसके बाद फिर कोई रिश्ता आड़े नहीं आ सकता। हजरत नबी अलैहिस्सलाम अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला हो, उमर फारूक रजी अल्लाह तआला हो, मस्जिद नबवी के सीन में चल रहे, मस्जिद नबवी का सीन है, एक जानब अबू बकर है, दूसरी जानब उमर फारूक रजी अल्लाह तआला हो, नबी अलैहिस्सलाम ने दोनों के हाथों को पकड़ा हुआ है और क्या फरमाया, ऐ अबू बकर ऐ उमर, मैं अल्लाह की कसम उठा के कहता हूँ, सही मुस्लिम की रिवायत है, आज जिस तरह हम मस्जिद नबवी के सीन में चल रहे हैं, इकट्ठे हैं, कल क़यामत का दिन होगा, मशर का मैदान लगा होगा, अल्लाह अहकम हाकिमीन उस मैदान में भी हमें ऐसे ही इकट्ठा करेगा। हजरात इतनी अजीम हस्तियां कि जिनके बारे में नबूवत वाली जुबान ने कई बशारतें दी हों, जन्नत की बशारतें दी हों, अबू बकर बिल जन्ना, उमर बिल जन्ना, उस्मान बिल जन्ना, अली बिल जन्ना, जिनके बारे में नबूवत वाली जुबान ने जन्नत की बशारतें दी हों, मैं और आप कौन होते हैं, ये हमारा बादशाह कौन होता है उनके बारे में अपनी जुबानों को गलत हरकत में लेके आने वाले। अल्लाह अहकम हाकिमीन से दुआ करें, रसूलुल्लाह सल्लम की मोहब्बत में, सहाबा इकराम की मोहब्बत में अल्लाह को गवाह बना के ये दुआ करें कि अल्लाह जितने तेरे नबी के दुश्मन हैं, जितने तेरे नबी के सहाबा के दुश्मन हैं, अल्लाह सबको गर्क कर दे, या तो उनको हिदायत दे दे, अगर उनके जिम्मन में अगर उनके जिम्मे हिदायत नहीं है तो उनको तबाह बर्बाद कर दे। अल्लाह अहकम हाकिमीन हम सबको सहाबा इकराम के और रसूलुल्लाह सल्लम के नक्शे कदम पर चल के अपनी दुनिया और आखिरत को बेहतर बनाने की तौफीक अता फरमाए, जिंदा रहे तो इंशाल्लाह आइंदा जुमे यहाँ से अपना मौजू आगे शुरू करके इसको इख्तिताम पज़ीर करेंगे। अल्लाह अहकम हाकिमीन सिर्फ बोली नहीं, सिर्फ बातों की हद तक नहीं, अल्लाह अहकम हाकिमीन हमें अमली शक्ल देकर सहाबा इकराम जैसे आमाल करने की, नबी अलैहिस्सलाम जैसे आमाल करने की तौफीक अता फरमाए, ताकि मेरी और आपकी दुनिया और आखिरत बेहतर हो जाए। अल्लाह हम सबका खात्मा बिल ईमान फरमाए, हम सबका खात्मा बिल ईमान और बिल खैर फरमाए और शहादत की बहुत नसीब फरमाए।